इच्छा खोली पारिबेनी सोशल मीडिया अकाउंट खोलिबा पाई नेबाको पड़िबो अनुमति आसिया सरकार को नुआ गाइडलाइन। आजिकाली व्यस्त बहुल जीवन में टिके फुर्सत मिलिले समस्ते सोशल मीडिया रे समय काटंती, किंतु सोशल मीडिया रे टिके लाइक आ फेमस पाई लोक माने किछि करबा को पछौ नाहांती। फल असावधानता कारण निजर मूल्यवान जीवन भी हराउछंती। किंतु वर्तमान सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रे 18 वर्षरु कम पिला माने बेस सक्रिय अछंती। अधिक समय धरी सेमाने सोशल मीडिया रे एक्टिव रहिबा द्वारा सेमानक मानसिक स्तर रे चाप पड़िबा द्वारा सेमानकर परिवार मध्य चिंता रे रहुछंती। एसबुक दृष्टि रे रखी केंद्र सरकार एक नुआ गाइडलाइन आनिछंती। एनिकि 18 वर्षरु कम बयसर पिलांकु सोशल मीडिया अकाउंट खोलिबा क्षेत्र रे बापा माँ बा अभिभावकक अनुमति आवश्यक पड़ी पारे। एथिपाई केंद्र सरकार आनिबाकु जाउछंती डिजिटल पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन एक्ट 2025। ए संपर्क में केंद्र इलेक्ट्रोनिक्स एवं इनफॉरमेशन टेक्नोलोजी मंत्रणालय पक्षरु ड्राफ्ट रूल विज्ञप्ति प्रकाश पाइछि। एथिरे विभिन्न अंशीदार मानकु सेमानक निजस्व मतामत आह्वान करा जाइछि। ड्राफ्ट डीपीटी नियमावली समस्तक आलोचना पाई खोला रहिछि एवं समस्तक मत आह्वान करा जाइथिबा केंद्र मंत्री अश्विनी वैष्णव तांको एक्स अकाउंट रे एनै समस्त सूचना दैछन्ति। जनसाधारण एथिपाई जनवरी 3 रु फेब्रुआरी 18 तारिख मध्यरे mygovernment.in वेबसाइट जरिया रे निजर मतामत और अभियोग रखि परिबे। फेब्रुआरी 18 तारिख पर ही एही नुआ नियमावली संपर्क में निष्पत्ति नियाजिबो। डिजिटल पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन एक्ट बा डीपीडीपी ड्राफ्ट रूल रे पर्सनल डाटा सुरक्षा पाई कड़ा नियमावली आनिछंती केंद्र सरकार। एही आईन गत अगस्त 2023 रे संसद रे अनुमति पाइथिला, जोथरे व्यक्तिगत तथ्य उपरे व्यवहारकारी अधिकार, डाटा डिलीट करबा उपरे अधिकार, व्यक्तिगत तथ्य संग्रह बेले कंपनी को उद्देश्य पचारिबा एवं डाटा लीक पाई 250 कोटी टंका पर्यंत फाइन देबा भली व्यवस्था रहिछि। रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।